क्या सच में पहले इस जानवर की चर्बी से चिंगम बनाई जाती थी? सच्चाई जानकर आप भी चौंक जाओगे। तो देखो, 1870 के जमाने में चीकू के पेड़ से जो गोंद निकलता था उसमें शुगर और फ्लेवर मिलाकर उसे चिंगम बना देते थे। लेकिन बाद में चलकर जब मार्केट में इसकी डिमांड ज्यादा हुई और ये गोंद इतनी मिकदार में मिलना मुश्किल हो गया, तो इस गम को खींचने और चबाने लायक बनाने के लिए इसमें सिंथेटिक रबड़ मिलाया जाने लगा, जिस रबड़ से बाइक के टायर बनते हैं। इतना ही नहीं, इस रबड़ को घंटों तक मुंह में मुलायम रखने के लिए इसमें पैराफिन वैक्स मिलाते हैं और ये वही वैक्स है जिससे मोमबत्तियां तैयार की जाती है। यानी इस जानवर के मांस वाली बात तो 100% झूठ है, लेकिन टायर का रबड़ और मोमबत्ती का वैक्स चबाने का सच बिल्कुल कड़वा है। क्या आपको ये बात पहले से पता थी? कमेंट में जरूर बताएं।